अपना अपना काम करना शुरू कर दें। देखें फिर बाद में पानी आपको नहीं मिलता, कभी पानी होता है कभी नहीं होता। लेकिन ये हमारा टेरेस है और इससे हम जब भी बारिश होती है इसको लाजमी धोते हैं। चलो हमारा धुल गया, टेरेस हमारा धुल गया। और आज मैं आपको और एक चीज़ दिखाऊंगी कि ये बारिश का फ़ायदा बहुत ही है। हमने आज अपना ब्लैंकेट धोना है और इस बारिश में तो मैं लेके आती हूँ और सर्फ लेके आती हूँ, ठीक है। तो गाइस वेट किया।